रोज सुबह उठते ही लगातार छींकों का आना, ये एक नॉर्मल कोल्ड ना होकर एलर्जी की तरफ इंडिकेट ज़्यादा करता है। इसमें नाक से पानी आना, नाक में आंखों में खारिश होना, आंख से पानी आना, छींकें ज़्यादा आना और नाक बंद हो जाना, ये कॉमन सिम्टम्स हैं, कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो नेज़ल एलर्जी में देखी जाती है। अगर ऐसा है तो हमें डॉक्टर से मिलके एलर्जी के कुछ टेस्ट करके देखने चाहिए और जिन चीज़ों से एलर्जी निकलती है उसका उचित ट्रीटमेंट लेना चाहिए। उनको ईएनटी डॉक्टर के साथ मिलके इसका समाधान निकलवाना चाहिए और जो भी उचित इलाज निकलता है या बनता है वो करना चाहिए।